एक इष्ट देवता नहीं और भी देवता का भी पूजा करना हो सकता है। और इसका कारण ज़्यादातर होता है कि पिछले जन्म में कभी ना कभी आप शायद उनके पूजा किए थे, उनके साथ कोई ऋण है, कोई कनेक्शन है आपका, तो उस हिसाब से वो भी आ जाएंगे फिर से आपके लाइफ में। और जितना दिन आपके साथ रहना है, जो ब्लेसिंग्स देना है या जिस चीज़ के लिए आपको प्रिपेयर करना है, वो कर देंगे। जैसे मैंने पहली बार जब साधना किया था, स्टार्टिंग किया था, वो पहला मंत्र मैं जब किया था वो भैरव बाबा का था। उसके पहले भैरव नाम ही नहीं सुना था मैं कभी, जी। कोई आइडिया भी नहीं था। मेरा बस बेसिक आइडिया था ये शंकर भगवान है, माँ काली है, हनुमान जी है, बेसिक एकदम सिंपल वाला आइडिया था। भैरव कभी उतना था भी थोड़ा सा नास्तिक एग्नोस्टिक टाइप का था, उतना एकदम क्यूरियोसिटी भी नहीं था मेरे सब चीज़ में। लेकिन पहला मंत्र जब किया था वो भैरव बाबा का, आज भी भैरव बाबा का साधना चल रहा है